नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल मेडिसिन ज्ञान। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब स्वस्थ होंगे, खुश होंगे। मैं आपके लिए हर रोज़ की तरह एक नई वीडियो आज लेके आई हूँ टैबलेट मोंटेकोप के ऊपर। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करूँगी, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक यू दोस्तों। अब मोंटेकोप के बारे में बात करें तो इसमें 2 सक्रिय घटक होते हैं, जिसमें पहला है लेवोसिट्रिजिन और एक होता है मोंटेलुकास्ट। दोस्तों, यह दवा एलर्जी संबंधी समस्याओं के उपचार में सहायक है। अब जानते हैं दवा के क्या उपयोग हैं कुछ विस्तार में। यह एलर्जिक राइनिटिस, जिसमें कि छींकना, नाक बहना और आँखों में खुजली महसूस होती है, इसको राहत देने के लिए दवा का इस्तेमाल किया जाता है। एवं हे फीवर में, जो कि मौसमी एलर्जी है, मौसम बदलने पर एलर्जी होती है, इस एलर्जी को भी ठीक किया जाता है इस दवा से। एवं ब्रोंकाइटिस, जो कि श्वसन नासिकाओं में सूजन हो जाती है, तो आपको इस बीमारी का भी इलाज इस दवा से आप कर सकते हैं। अब दोस्तों, अब आगे चलते हैं, जानते हैं कि इसके क्या बेनिफिट्स हैं। एलर्जी के लक्षणों को राहत देने में मदद करती है दवा। सांस लेने में आसानी होती है, त्वचा पर खुजली और रैशेस को कम करती है एवं नाक की सूजन और बहाव में भी कमी लाती है। दोस्तों, इस दवा का जो बेनिफिट है वो आपको साइनसाइटिस, जो कि साइनस की सूजन होती है, उसमें भी आपको राहत देती है यह दवा। अब आगे चल के बात करते हैं प्रिकॉशंस की। तो क्या प्रिकॉशंस, सावधानियां अपनानी चाहिए। मोंटेकोप टैबलेट का सेवन शराब के साथ नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे चक्कर आ सकते हैं, नींद आ सकती है। गर्भवती महिलाओं को डॉक्टर की सलाह के बिना इसका सेवन बिल्कुल भी नहीं करना। एवं स्तनपान कराने वाली औरतों में भी आपको डॉक्टर से पहले परमिशन लेनी है दवा को लेने से पहले। यदि आपको लीवर या किडनी से संबंधित कोई समस्या है तो इस दवा का सेवन सावधानी से करें। यदि आपको लेवोसिट्रिजिन या मोंटेकोलास्ट से एलर्जी है तो दवा का सेवन ना करें, इससे बचें। जानते हैं आगे चल के साइड इफ़ेक्ट्स क्या हो सकते हैं, यानी दुष्प्रभाव क्या हैं दवा के। इससे आपको ड्राउजीनेस यानी नींद आ सकती है, सर का दर्द, पेट का दर्द, मतली यानी नौशिया महसूस हो सकता है, स्किन के रैशेज़ हो सकते हैं, डायरिया हो सकता है, आपका माउथ ड्राई हो सकता है, आपको चक्कर भी आ सकते हैं। मूल्य की बात करूं तो यह 100 रुपये तक उपलब्ध होती है।